गुड्डू अपने घर में होमवर्क कर रहा था। गुड्डू को होमवर्क करने में कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन उसके पापा ने कहा था होमवर्क खत्म किए बिना सोना मना है। होमवर्क करते करते अचानक उसे अपने पापा की आवाज़ सुनाई दी, नीचे आओ, बाहर देखो। गुड्डू पहले तो थोड़ा चौंका, क्योंकि उसके पापा की आवाज़ घबराई हुई लग रही थी। वह जल्दी से अपनी कुर्सी से उठा और नीचे की ओर भागा। जैसे ही गुड्डू घर के बाहर आया, उसने देखा एक बड़ा जानवर हिरन को मारकर खा रहा था। गुड्डू डर कर पीछे हटने लगा। तभी उसके पापा की आवाज़ फिर सुनाई दी, चुप रहो और धीरे धीरे कमरे में चले जाओ। फिर गुड्डू दौड़कर अपने कमरे की तरफ भागा। प्यारे गुड्डू के लिए एक लाइक कर दो।